हार्ट मर्मर्स में कंफ्यूजन होती है और भूल जाते हो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक किस में मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक ऐसी ट्रिक बताती हूँ मात्र 1 मिनट में, जिससे आप सिस्टोलिक और डायस्टोलिक मर्मर्स कभी नहीं भूल पाओगे और ना कभी कंफ्यूज होगे। चलिए शुरू करते हैं। सिस्टोलिक मर्मर्स ये किस में मिलती है? माइट्रल रिगर्जिटेशन में, एओर्टिक स्टेनोसिस और वीएसडी यानी कि वेंट्रल वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में। अब इसकी ट्रिक क्या है याद करने की? सिस्टर एंड मिस्टर असद वेरी सैड। ठीक है, बहुत ही इजी है। सिस्टर एंड मिस्टर असद वेरी सैड। सिस्टर में सिस से याद आ जाएगा, सिस्टोलिक की बात हो रही है। एंड मिस्टर से एमआर यानी कि माइट्रल रिगर्जिटेशन, असद यानी कि एएस असद का, एओर्टिक स्टेनोसिस, वेरी सैड यानी कि वीएसडी। ओके। नाउ डायस्टोलिक मर्मर्स। डायस्टोलिक मर्मर किसमें मिलती है? माइट्रल स्टेनोसिस में, एओर्टिक रिगर्जिटेशन में। ट्रिक क्या है? डीएम मिस आरती। डीएम से क्या आ जाएगा याद में? डायस्टोलिक मर्मर्स डीएम, डायस्टोलिक मर्मर्स। मिस एम एस, एमएस यानी कि माइट्रल स्टेनोसिस। आरती का एआर से आ जाएगा, एओर्टिक रिगर्जिटेशन।